क्या आपके बच्चे को खांसी है और उसे रात में नींद नहीं आती? कॉस्कोपेन पीडियाट्रिक सस्पेंशन एक सुरक्षित कॉफ सिरप है, खासकर बच्चों के लिए। इसमें नॉस्कपीन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट होते हैं, जो मिलकर ड्राई कॉफ को कम करते हैं और म्यूकस को पतला कर बच्चों की सांस लेने में आसानी लाते हैं। इसका इस्तेमाल सिर्फ डॉक्टर की सलाह से करें। कुछ बच्चों में हल्की नींद या चक्कर आ सकते हैं, लेकिन ये आमतौर पर सुरक्षित है। 7 दिनों से ज़्यादा खांसी बनी रहने पर डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। कॉस्कोपिन पीडियाट्रिक सस्पेंशन बच्चों की खांसी को आसान, सुरक्षित और असरदार तरीके से कम करने के लिए। हमेशा डॉक्टर की डोज और इंस्ट्रक्शन के अनुसार दें। और याद रहे, बच्चों की सेफ्टी सबसे पहले है।